अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। हाजिर हैं जी एक नई वीडियो के साथ। तो आज हम लोग आए हैं दरिया चनाब पे, और यहाँ पे ना हमने कुछ वैसे इंजॉयमेंट के लिए ही आए हैं। तो ये आपको एरिया पहले दिखा देते हैं हम। ये चेक करें जी। तो ये आधा दरिया जो है वो बह रहा है और आधा जो है वो खुश्क पड़ा है। तो पानी जो है बड़ी स्पीड से गुजर रहा है यहाँ से। ये अगर आप कुछ नोट करें तो वैसे मुझे इतना आगे नहीं जाना चाहिए क्योंकि ये कटाव कर रहा है यहाँ से। और ये पीछे से जो बड़ी रेत है, ये यहाँ से दरिया खुश्क है, बाकी ये एरिया सारा ही दरिया का है। तो यहाँ पे मैंने वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि कुछ आपको यहाँ से दिखाना था कि यहाँ पे रेत पे परिंदों के जो है निशान पड़े हैं, काफ़ी बड़े बड़े परिंदों के, जैसे कोई मग या कूंज वगैरह के इतने इतने बड़े पंजों का निशान है। वो मैं आपको दिखाता हूँ, तो फिर आप मुझे बताइएगा कि ये किस चीज़ के हो सकते हैं। जी दोस्तों, ये देखें, जैसा कि मैंने आपको दिखाना चाह रहा था, ये निशान देखें। ये तो किसी कबूतर वगैरह के हैं या ये वाटर बर्ड जो होता है। तो यहाँ पे कुछ बड़े पंजों के निशान पड़े हैं। ये देखें, जैसे ये है, ये किस चीज़ का है निशान। और ये निशान, ये देखें, ये निशान पड़े हैं। ये किस चीज़ के हो सकते हैं आपके इल्म के मुताबिक? बाकी ये तो हैं छोटे परिंदे, जो यानी कि कबूतर वगैरह हो सकता है या जो कोई भी वाटर बर्ड हो सकता है। लेकिन ये जो बड़े बर्ड हैं, ये कौन से हो सकते हैं? ये देखें, ये चेक कर, ये किस चीज़ के हैं? ये भी पड़े हैं। तो ये काफ़ी जो है, ये तकरीबन काफ़ी ज़्यादा पड़े हैं यहाँ पे। ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें। तो ये काफ़ी पड़े हैं यहाँ पे, लेकिन अभी तक हमें कोई ऐसा परिंदा नज़र नहीं आया, यानी जिस पे जो कि इतने बड़े पंजों वाला हो। तो बाकी ये देखें, ये भी पंजे हैं। तो ये आपको अगर पता है, इसके बारे में कोई इल्म है, तो आप ये ज़रूर बताएं ताकि हमारे भी इल्म में इजाफा हो। हमें तो कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा अभी फ़िलहाल यहाँ पे कोई परिंदा। बाकी वो बैठे हैं, पहले यहाँ पे बैठे थे परिंदे, अभी वो जाके बैठ गए हैं वो सामने, वो जो खुश्क जगह पड़ी है ना यहाँ पे बैठे हैं अभी जाके। ये एरिया ये दोस्तों, हम चढ़ आए हैं बेड़े पे और अभी उस साइड पे जा रहे हैं, वो दरिया के दूसरे किनारे पे। तो उधर जाके आपको बाकी माहौल दिखाते हैं, चेक करें।